नमस्कार दोस्तों, अर्थ इन हिंदी चा मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हाथियों के कुछ रोमांचक तथ्य। दोस्तों हाथियों के शरीर की गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आपने हाथी को अक्सर दिन भर कान हिलाते हुए देखा होगा, क्योंकि हाथी कानों के जरिए गर्मी को बाहर छोड़ता है। हाथी पानी में अच्छी तरह से तैर सकता है। दिन में 16 घंटे हाथी केवल खाते रहते हैं। पुराने समयों में राजा युद्ध लड़ने के लिए हाथियों पर सवारी होकर जाते थे। लगभग 1.5 साल की उम्र में हाथी झुंड छोड़ देता है। हाथी जमीन पर रहने वाला सबसे बड़ा जानवर है। इसका दिमाग दूसरे जानवरों के मुकाबले बड़ा होता है। हाथी का बच्चा अक्सर आराम करने के लिए अपनी सूंड चूसता रहता है। हाथी के बाहरी दांत बढ़ते रहते हैं। अफ्रीका में पाए जाने वाले हाथियों के कान एशियाई हाथियों से बड़े होते हैं। यह एक ऐसा जानवर है जो कभी कूद नहीं सकता। अफ्रीकन हाथी की लंबाई 13 फीट और एशियाई हाथी की लंबाई 10 फीट होती है। इसकी चमड़ी 1 इंच तक मोटी होती है। हाथियों को कीचड़ में नहाना बहुत अच्छा लगता है। हाथी के दांतों से अनेक प्रकार के आभूषण और सजावट की वस्तुएं बनाई जाती है। यह पानी की गंध को 5 किलोमीटर तक महसूस कर सकते हैं। हाथियों के सुनने की शक्ति कम होती है। हाथियों के लगभग 28 दांत होते हैं। इनमें से 2 दांत लंबे होकर उसके मुंह से बाहर की तरफ निकलते हैं और यह उसके जीवन काल के दौरान बढ़ते रहते हैं। सर्कस में हाथी इंसान की तरह अनेक प्रकार का कर्तव्य दिखाते हैं। ये आदमी से ज़्यादा तेज चलता है। ये एक ऐसा अजीब जानवर है जिससे 4 घुंटन होते हैं। मादा हाथी का गर्भकाल 22 महीनों तक का होता है। हाथियों के 2 प्रजातियां पाई जाती है। हाथियों की त्वचा ज़्यादा कोमल होती है, इसलिए हाथी तेज धूप से बचने के लिए कीचड़ का सहारा लेते हैं। हाथी की सूंड का वजन 120 किलो से 140 किलोग्राम तक होता है। दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, और आपको ऐसे नए वीडियो देखने हैं तो प्लीज़ दोस्तों मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।